लोग आज बाहर बारिश हो रही है और मैं आपको बता रहा हूँ चेस्टाकोल टैबलेट जो कि बेहतरीन है इस मौसम में। इसकी 10 टैबलेट आती है इसमें, जो कि सिप्ला द्वारा बनाई जाती है। इसमें सिट्रीजिन डाइहाइड्रोक्लोराइड आता है, फिनाइल्फ्रीन होता है, पैरासिटामोल होता है। ठीक है। और ये किस लिए दी जाती है, चलिए देखते हैं। पहले तो ये सर्दी के लिए बहुत बेहतरीन है, रनिंग नोज। ठीक है। उसके बाद हल्का फीवर है इसको, तो उसमें भी दी जाती है। बहुत ही बेस्ट टैबलेट है कोल्ड कफ के लिए, कफ में भी यूज होती है। ठीक है। थैंक यू फॉर वॉचिंग। बाय।